اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصل عليه. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلتے ہیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا المیسر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، آسانیاں پیدا فرمانے والے. درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین بہت آسان ہے، اور جو شخص دین میں سختی پیدا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر دین کو غالب کر دے گا. پس تم لوگ میانہ روی اختیار کرو اور اعتدال کے قریب رہو، اور خوش ہو جاؤ کہ تمہیں ایسا دین ملا ہے جو نہایت آسان ہے. ناظرین کرام، اسی آسانی کو پیدا کرنے کے لیے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں ظاہر ہے مختلف اسٹریٹجیز چل رہی تھی، تو ایک اسٹریٹجی ان کی خطوط لکھنے کی تھی، جو بادشاہوں اور امراؤ کو آپ نے خطوط لکھے تھے. بڑا انٹرسٹنگ پروگرام ہے، ہسٹوریکل پروگرام ہے، ہمارے ساتھ ضرور رہیے گا. اچھا جی، آغاز کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ حجرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چھٹا سال ختم ہونے کو تھا، اور نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیبیہ کی صلح سے فارغ ہو کر مدینہ منورہ تشریف لا چکے تھے. ذہن میں رکھیے گا، صلح حدیبیہ ہوتے ہی ناظرین اسلام کو ایکسپلور ہونے کے لیے ایک آزاد فضا، بلکہ یوں کہیے کہ ایک پلین فیلڈ جو ہے مل گئی تھی. اسلام ایک نیکسٹ اسٹیپ کے اندر داخل ہو چکا تھا. جو معاہدہ بظاہر مسلمانوں کے خلاف لگ رہا تھا، نگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اس کا پہلا ثمرہ یہ تھا کہ اب کھل کر اسلام کے پیغام کو، یعنی اسلام کی دعوت کو پھیلایا جا سکتا تھا. اسلام کی تحریک کئی ایک مرائل سے گزری، جس میں بانی اسلام اور اسلام کے ماننے والوں نے، ذہن میں رہے ناظرین، کے انتہائی کٹھن ترین مراحل کو بھی دیکھا کہ جہاں اسلام کے ماننے والوں کے لیے سانس لینا تک محال تھا، مگر جب بھی ذہن میں رہے محمدی غلام سوکھے ہوٹوں، خشک گلے، خالی پیٹ اور زنگ آلود تلواروں کے ساتھ میدان جہاد میں اترے، اور سامنے بے انتہا مضبوط ترین دشمن تھا، تو اس وقت ایمان و توکل اپنی انتہا پر تھا اور حوصلے انتہائی جوان تھے. پھر جہد مسلسل سے وہ وقت آیا ناظرین کہ اسلام کو کھلا میدان ملا. دنیا کی سب سے عظیم اسٹریٹجی میکر، دنیا کے سب سے عظیم پالیسی میکر سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوری طور پر تمام حکمرانوں اور بادشاہوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے خطوط روانہ کیے، جن پر پہلی مرتبہ آفیشیلی ایک مہر لگائی گئی، یعنی چاندی کی انگوٹھی بنوائی گئی، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر نقش کیا گیا. 3 سطروں پر محیط تھا ناظرین. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی تربیت اس طرح سے کی گئی کہ ان کو امانت اور صداقت کے باقاعدہ جام پلائے گئے، ان کو ایک کوڈ آف کنڈکٹ بتایا گیا کہ آپ کا کنڈکٹ ہونا کیا چاہیے. یہ بھی نگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیضان تھا کہ آپ نے جس صحابی کو جس ملک میں جس بادشاہ کی طرف بھیجا، تو اس صحابی نے بہت ہی کم وقت میں اس علاقے کی زبان و ادب میں مکمل مہارت حاصل کر لی. ان خطوط کے جواب میں ناظرین مختلف حکمرانوں نے، ظاہر ہے چونکہ یہ جو طاقت کا کرسی کا کروفر ہوتا ہے نا، جیسے آج بھی نظر آتا ہے، یہ ختم نہیں ہوتا، انسان ایک سریا ہوتا ہے گردن کے اندر، تو مختلف رویے اختیار کیے. کچھ بدبخت اور گستاخ جو ہے وہ گستاخی پر اتر آئے اور انتہائی برے انجام سے دوچار ہوئے، کچھ مہذب طرز عمل اختیار کر کے عذاب الہی سے بچ گئے، اور بعض خوش
نصیب ایمان لا کر جنت کے حقدار ہو گئے۔ یہ تین چار کیٹیگریز تھی ناظرین۔ شاہ حبشہ نجاشی کے نام تبلیغی خط لکھا گیا، وہ مذہباً عیسائی تھے، پہلے ہی مسلمانوں کے ہمدرد بھی تھے اور اسلام سے واقف بھی تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط ملتے ہی نجاشی مسلمان ہو گئے اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک پر بیعت ہو گئے، اور ان کو یہ اعزاز بھی نصیب ہوا جو انتہائی بلند اعزاز ہے ناظرین کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا فرمائی۔ اسی طرح سے ناظرین ہرقل یعنی جو قیصر روم تھا اس کے نام بھی خط لکھا گیا، مگر ملک کی حوث اور اقتدار کی حوث نے اس کو دور رکھا اور وہ بھی اسلام کی برکتیں سمیٹ نہ سکا۔ قیصر کے دور میں ہی اسلامی جو شوکت اور اقتدار ہے ناظرین اس کا قیام ہوا اور رومی حکومت جو ہے زوال کی طرف جانے لگی۔ اسی طرح سے کسرا فارس خسرو پرویز، اس نے تو بہت ہی گستاخی کی معاذ اللہ، اس نے مبارک خط کے جو ہے پرزے کر دیا، اس کو چاک چاک کر دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے اس نے ہمارے خط کو ٹکڑے کیا ہے اسی طرح سے اس کی سلطنت بھی بہت جلد ٹکڑے ہوگی، اور تاریخ گواہ ہے ناظرین کہ ایسا ہی ہوا کہ پہلے وہ ہلاک ہوا اور اس کی سلطنت اس کے بعد اس کے پرخچے اڑ گئے یعنی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور آج نام لیوا بھی کوئی نہیں ہے۔ اسی طرح سے ناظرین مقوقس جو کہ حاکم مصر تھا اس کے نام خط لکھا۔ مصر ایکچولی یوں سمجھ لیجئے کہ مشرقی رومی سلطنت کا ایک نیم خود مختار حصہ تھا، اس کا شمار بھی ان تین یعنی چھ بادشاہوں میں ہوتا تھا جن کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 7 ہجری کو خود ارسال کیے تھے۔ یعنی جو یہ شخص تھا ناظرین اس کو بھی نصیب نہ ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاتا، اور فائنلی یہ ہوا کہ یہ بھی بد نصیب رہا۔ لیکن یہ وہ موقع تھا کہ ہماری ماں حضرت ماریہ قبطیہ سلام اللہ علیہا حرم نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوئی۔ اسی طرح سے حوزہ کو خط لکھا گیا اور دیگر لوگوں کو خط لکھا گیا، بہرحال اس کی تفصیل آج بیان کریں گے۔ آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے کیونکہ بڑا ہسٹوریکل پروگرام ہے ناظرین، اور تین شخصیات اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، یقیناً کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں۔ پہلی ممتاز اسکالر ممتاز عالم الدین ہمارے بزرگ محترم جناب پروفیسر محمد سعید احمد خان صاحب تشریف فرمائیں، دوسری شخصیت ہمارے بزرگ ممتاز عالم الدین جناب ڈاکٹر مظہر فرید شاہ صاحب تشریف فرمائیں، اور تیسری شخصیت ممتاز اسکالر جناب ڈاکٹر طاہر حمید تنولی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں۔ تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید، اور آخر میں انشاءاللہ ملک کے معروف شناخت جناب حافظ محمد ارشد نقشبندی صاحب نذرانہ نعت پیش کریں گے۔ آغاز کرتے ہیں پروفیسر صاحب آپ سے، یہ بڑا ایک ہسٹوریکل پروگرام ہے اور جو تاریخ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو تو بڑا لطف آئے گا سننے میں۔ پہلے تو میرا خیال ہے ہمیں روڈ میپ اس طرح سے ڈسکشن کا ڈیزائن کرنا چاہیے کہ پہلے ذرا لوگوں کو یہ بتائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بادشاہوں اور جو دیگر عمرا تھے ان کو جو خطوط بھیجنے کا پس منظر تھا وہ کیا تھا، دوسرا ایکچولی ظاہر ہے اس کے گولز کیا تھے، اس کے ٹارگیٹس کیا تھے، مقاصد کیا تھے، اور تیسرا یہ کہ جو مہر نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری ہوئی وہ کیسے ہوئی، کس کے مشورے پہ ہوئی، اور پھر جو صحابہ کو جو کوڈ آف کنڈکٹ دیا سرکار نے وہ کیسا شاندار تھا، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ محترم جنید اقبال صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں آغاز کیا۔ جزاک اللہ جی، قرآن کریم ہم پر واضح کرتا ہے کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔ اللہ وہ ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ اسے تمام ادیان پر غالب کر دے۔ سبحان اللہ، اللہ رب العزت نے فرمایا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا۔ اے محبوب علیہ السلام، ہم نے آپ کو کسی مخصوص علاقے یا مخصوص وقت کے لیے نہیں، تمام لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے۔ درست۔ اب نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی دعوت کا آغاز کیا تو مشرکین مکہ نے 13 سال تک آپ کو الجھائے رکھا۔ پھر آپ ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے، وہاں بھی انہوں نے چین نہ لینے دیا، یہود بھی مل گئے، منافقین بھی مل گئے۔ اس طرح سے 6 ہجری تک رسول اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جزیرہ عرب میں نظر آتی ہے، لیکن نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے۔ بے شک آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ دین حق جو ہے تمام ادیان باطلہ پر غالب آئے، اور اس غلبے کی ایک صورت یہ تھی کہ جزیرہ عرب سے نکل کر دیگر علاقوں میں بھی اللہ کے احکامات کو پہنچایا جائے۔ درست۔ اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ وقت ملا کہ مشرکین مکہ کے ساتھ معاہدہ ہو گیا کہ آئندہ 10 سال تک آپس کی جنگ نہیں ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ آپ اس دنیا میں تھوڑے وقت کے لیے تشریف لائے،
और काम बहुत ज़्यादा था, इसलिए इन जिम्मेदारियों से ओहदा बरा होने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का फ़ैसला किया कि जो ममालिक के शहनशाह हैं, हुक्मरान हैं, उनको खतूत भेजे जाएं। अच्छा, कथा कलाम की माजरत, यानी ये बिल्कुल 6 हिजरी की अवाखिर में सुलह हुदैबिया हो चुका और 7 हिजरी के अवाइल में अवाइल मुहर्रम में सरकार अलैहिस्सलाम ने एकदम एक्सप्लोर किया। जी हाँ, यानी ये भी निगाह नबूवत देख रही थी कि अब प्लेन फील्ड मिल गई है, अब इस पैगाम को कायनात की वसतों तक फैलाया जाए। ठीक है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरादा फरमाया कि खतूत भेजे जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरादे को देखकर सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन में से वो लोग जो दीगर अकवाम के मिजाज को जानते थे और खुसूसन सैयदना हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु, वो अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खतूत भेज रहे हैं लेकिन हम उनके मिजाज से वाकिफ़ हैं, वो उस वक्त तक उस ख़त को अहमियत नहीं देते जब तक उसके नीचे मोहर ना हो। तो इसलिए बेहतर होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लिए एक मोहर तैयार करवाएं, यानी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट बन जाए वो। जी हाँ, ताकि वो मुस्तनद हो जाए, उनको पता चले कि हाँ ये ख़त वहाँ से ही आया। ठीक, इस पर नबी अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मोहरे नबुवत तैयार की जो आज अहले ईमान अल्लाह उनकी आंखों को जो नूर अता करती है, उनके दिलों में जो सुरूर उतारती है, मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह। अब आप देखें कि उसकी साख्त कैसी है। अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके लिए अपने महबूब अलैहिस्सलाम को क्या अंदाज अता फरमाया, यानी उसका दीदार करके उस मोहर को देखते ही ऐसा लगता है जैसे ईमान जो है अपने जोबन में पहुंच जाता है। अपने जोबन में पहुंच जाता है, इंसान लज्जत ईमानी में डूब जाता है। अल्लाह, तो एक तो वो मोहर तैयार होगी। ठीक है, अब जैसा कि आपने भी जिक्र किया कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन सहाबा को, दहिया बिन खलीफा कल्बी हूँ, अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा सामी हूँ, अमर बिन उमैया ज़मरी हूँ, हातिब बिन अबी मलता हूँ रज़ियल्लाहु अन्हुम, दीगर सहाबा, उन्होंने थोड़े ही वक्त में फैज़ान नबुव्वत की रोशनी में अपने आप को उन इलाकों की ज़ुबानों के लिए तैयार कर लिया। कैसी शानदार बात, उन्हें कई कई महीने का रिफ्रेशर कोर्स नहीं करना पड़ा कि वो इतनी हिफाजत इतनी मेहनत से उस ज़ुबान को सीखें। निगाह नबुव्वत ने उनके अंदर वो सलाहियत पैदा कर दी कि ताकि वो उन इलाकों में जाकर उन शहनशाहों को बड़े वाज़े अंदाज में पैगाम रिसालत दे सुभान अल्लाह। यानी ये मौजज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी एक मौजज़ा है। बिल्कुल ठीक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अगर किसी की चादर पर फूंक मार दें, अल्लाह, तो अबू हुरैरा जैसी याददाश्त हो जाती है, उनको कहां से कहां ले जाते, अल्लाह अकबर, पानी पर हाथ डाल दें पानी में तो वो पानी सहाबा को कहां से कहां नदियों पर ले जाता है। सुभान अल्लाह, तो नबी अकरम मिलाद का महीना है और उस हवाले से जब हम हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस शानदार एक पैगाम को, आपके इस अमल को लोगों के सामने रख रहे हैं, तो उसमें देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपना तारुफ अपने महबूब अलैहिस्सलाम के जरिए किस तरह करवाता है। वल्लज़ी अरसल रसूलहु, अल्लाह, लोगो अल्लाह को जानते हो, ठीक, अल्लाह को जानना चाहते हो, वो अल्लाह जिसने ये रसूल हिदायत के साथ भेजा है, जिसने इस रसूल को मबूस फरमाया। यानी क्रक्स अगर मैं आपकी बात का समझना चाहूँ या देखने वाले समझना चाहें तो ये है कि कहीं ये हुज्जत ना बन जाए कि हम तक तो पैगाम ना पहुंचा, लिहाजा नबी रहमत तमाम लोगों तक पैगाम पहुंचा। मंजर यही था कि पूरी कायनात तक, कायनात के जर्रे जर्रे तक इस पैगाम ने जाना है, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के जरिए क़यामत तक अहले ईमान को जो हिदायत दी हैं, उन हिदायत का भी जानना जरूरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को भेजने से पहले फरमाया कि तुम्हारा वजूद और तुम्हारी हस्ती अमर बिल मारूफ के लिए वक्फ होनी चाहिए, सुभान अल्लाह, और इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जन्नत उस शख्स के लिए हराम करार दी है जो लोगों के दुनियावी मामलात में तो उनके साथ जुड़ा रहे और दीनी मामलात में अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर से कता ताल्लुक कर ले। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, अल्लाह के भरोसे पर बादशाहों के पास जाओ, उन तक मेरा पैगाम पहुँचाओ, और याद रखना कि ईसा अलैहिस्सलाम के नसारा की तरह ना हो जाना कि करीब वालों को देकर आसानी करके वापस आ जाओ, बल्कि तुम्हें जो जिम्मेदारी दी गई है इसको पूरी तरह निभा
करने के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करो, ताकि अल्लाह ताला का ये पैगाम हर उस शख्स तक कि उर्सिलतु इलल खल्क काफ़ा, मैं पूरी मखलूक के लिए रसूल बनकर आया हूँ, तो उस तक ये पैगाम भी पहुँच। आज अफसोस इस बात का होता है डॉक्टर साहब कि हमारे यहाँ अमूमन जो पोलिटिकल लीडर्स हैं वो एक जुमला इस्तेमाल करते हैं, मैं तवातुर से जुमला सुनता हूँ कि जी हाई मॉरल ग्राउंड्स पे हमें अपने आप को लाना चाहिए, हाई मॉरल ग्राउंड्स पे लाना चाहिए। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाईएस्ट मॉरल ग्राउंड्स जो हैं उसके बारे में बताया कि वो होते क्या, उसको वजह किया। ये हाई मॉरल ग्राउंड्स तो छोड़िए साहब, हम तो लोएस्ट मॉरल ग्राउंड्स जो हैं उस पर भी नहीं खड़े हुए, सरकार ने वो वजह कर दिया। और देखो उसकी बड़ी मिसाल क्या है कि नजाशी की तरफ जब भेजा जाने वाला ख़त था, जाहिर है उसका मतन मैं चाहूँगा आप बताएँ, लेकिन उससे पहले नजाशी को पता था कि ख़त आने वाला कहाँ से और ये कौन है और ये किस हस्ती की तरफ से आ रहा है और कितने हाईएस्ट मॉरल ग्राउंड्स पे खड़े हैं। तो बादशाह का जवाब क्या था, उसने किस तरह से इकराम किया सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत का, फिर दरबार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पलट कर जो उसकी इज्जत और तौकीर हुई है वो कैसी शानदार बात है, बताइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर तो ये उमूमन दिलों में आती है बस शायद नजाशी किसी आदमी का नाम था, हालांकि ऐसा नहीं है। और इस हवाले से अगर देखा जाए तो तलफ़ुज़ के एतबार से नजाशी नजाशी निजाशी किसी भी तरह से इसका प्रोनाउंसिएशन हो सकता है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर हुजूर अलैहिस्सलाम के जो खतूत हैं वो वजाहत भी कर दीजिए ना, आपने फरमाया नजाशी नाम नहीं था तो क्या मतलब वो उसका नाम एक्चुअली क्या था? ये नाम नहीं था, नाम था असहमा बिन अब्दस। हाँ, ये बता दीजिए नाम ये है। हाँ। नाम ये है। और हुजूर अलैहिस्सलाम के खतूत ये सिर्फ खत की हद तक नहीं है बल्कि इस्लाम की पूरी रमक उन खतूत के अंदर मौजूद। बताइए ज़रा। और वो इस सूरत में कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबी का इंतखाब किया हज़रत अमर बिन उमैया दामरी, ठीक, इनका इंतखाब किया कि आपने शाह हबशा की तरफ जाना है, दुरुस्त जा रहे हैं। अब यहाँ जब पहुँचे हैं और जो एहतराम के साथ उसने जैसे ही खत देखा आँखों पर लगा लिया, अल्लाह, बस यही बात ख़त्म हो गई। और फिर इसके बाद ऐसा ही नहीं कि सिर्फ आंखों से लगाया बल्कि अपने तख्त से नीचे उतरा है, अल्लाह अल्लाह, और फिर नीचे जमीन पर बैठकर अल्लाह उस खत को पढ़ा है, अल्लाह। ये किसी मामूली हस्ती की तरफ से थोड़ी आ रहा है, यानी ये इश्क की एक आला मंजिल है, एक आला। और फिर ये है कि जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो इसके अंदर वो जो चीज भर के रख दी, सबसे पहले इस खत का इब्तदाइया देखो, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह बोल रहा हूँ, और इसी में ही सारी बात को समेट दिया। और ये वजह हुजूर ने फरमाया फुद्दिलतु अलल अंबिया बिस्सित्तीन, छह चीज़ें ऐसी हैं मुझे नबियों पर फजीलत दी गई, उनमें से आप ये है ओतीतु जवामी अल कलिम, सुभान अल्लाह, जामे कलिमात, और ये जामे कलिमा था भी मुहम्मद रसूलिल्लाह। खत का मतन सुनाइए। अच्छा, इस सिलसिला में वहाँ पर भी मुहम्मद रसूलिल्लाह इला नजाशी मालिक अल हबशा, और ये कि हबशा के बादशाह की तरफ अम्मा बादु फ़ैनी अहमदु इलैका अल्लाह, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह जल्ला जलालहु की यहाँ पर छः सिफतें बयान की, अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, अल मालिक, अल कुद्दूस, अल मोमिन, अल मुहैमिन, और इसके अंदर सारी की सारी कुव्वतें तवानाइयाँ कि ये तेरा स्टेटस बहुत बड़ा है मगर जिसके नाम पर मैं तुझे बुला रहा हूँ वो इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है, अल्लाह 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 अल्लाह। अच्छा, अब ये जब मामला हुआ, अब इसके बाद दूसरी बात यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हुजूर अलैहिस्सलाम ने लिखा क्या, तीन सिफतें वहाँ पर बयान कर दी और कहा कि देखो मैं ईसा अलैहिस्सलाम के जो अंदाज है वो बिल्कुल हक है, और ये ईसा वो है जो कलिमतुल्लाह है, रूहुल्लाह है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे सैयदा मरियम की तरफ भेजा, अल्लाह। और फिर सैयदा मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनके बारे में जिक्र किया, पांच सिफात उनके बयान की, ये तय्यबा हैं, ये ताहिरा हैं, ये मुतहरा हैं, ये बतूल हैं, अल्लाह अल्लाह जल्ला जलाल के क़ुर्बत में है, और ये खास तौर पर हसीन अस्वाद के साथ ये अफीफा है, पाक दामन है, अल्लाह, और ये वो चीज़ें थी। अच्छा, अब इसके बाद जो मतन आता है, ये था इब्तदाइया के बाद मतन, अदू का इल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, मैं आपको रब की तरफ बुला रहा हूँ, आइए। अब यहाँ पर जो चीज़ बतौर ख़ास है वो ये कि साथ ये फरमा दिया कि अगर तुमने मेरे पैगाम की इत्तिबा कर ली, ठीक, तो आपको आपका भी सवाब होगा, और जो आपके मुत्तबईन वो बाद में आपको देखकर इस्लाम लाएंगे आपको उनका भी सवाब, उनका भी सवाब, ठीक।
और अगर आपने मेरी दावत को लब्बैक ना कहा, एक तो गुनाहगार आप होंगे और दूसरा यह है कि जो आपको देखकर इस्लाम नहीं लाएंगे उनका भी गुनाह आपके सर होगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इस तरह से असल मुद्दा की तरफ आने के बाद, हक का पैगाम पहुंचाने के बाद, इख्तितामिया में हुजूर अलैहिस्सलाम तस्सीम ने अपने उस अंदाज को भुलाया नहीं। आखिर में भी आपने फरमाया फकबलू नुसही, मेरी नसीहत को तुम कबूल करो। और ये साथ जो फरमाए, जो अल्फाज फरमाए, फरमाया कि वस्सलामु अला मन तवल खुदा, ये नहीं फरमाया कि तुझ पर सलामती हो, बल्कि जो बंदा भी राह हिदायत की तरफ आता है रब की तरफ से उस पर सलामती हो। अल्लाह हू अकबर, ये बहुत बड़ा पैगाम दे दिया। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर खत पढ़ते ही अब कैफियत यह है, अशहदु बिललाहि अन्नहु नबियुल उम्मी अल्लज़ी यंतज़िरहु अहलुल किताब, और कहा अलल ऐलान कहा कि जिसकी इंतज़ार में अहले किताब थे, हमारी आंखें राहों को तक रही थी, वो महबूब आ गया। सुभान अल्लाह, सुभान। अच्छा, आप सिर्फ यही नहीं बल्कि फरमाया कि बाद में कि अगर ये मेरे बस में होता, अगर ये मेरे बस में होता तो मैं खुद पहुँच कर सरकार दूसरा के कदमों को बोसे देकर फिर मैं वहां पर ये बात करता। और इसके साथ साथ और फिर उसने उन्होंने कहा कि मैं अपने बेटे को भेज रहा हूँ, मैं अपने बेटे को भेज रहा हूँ, आजाद को भेज रहा हूँ। और इसमें शेख ये मसला है कि यहाँ पर भी बाद में जवाब जो दिया दस्तूर के मुताबिक ये दिया कि मैं भेज रहा हूँ, और भेज रहा हूँ उसी वक्त कह दिया कि सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। आप ये देखिए इंतहा, ये बस मैं आखिरी जुमले आपसे चाहता हूँ ताकि बात आगे बढ़ाई जाए, कि वो कश्ती में सवार हुए 60 अफराद के साथ, मेरे ख्याल उनके बेटे, और कश्ती डूब गई। कितना बड़ा इम्तिहान ईमान लाते ही था, कोई और आम आदमी होता तो मुसलसल हो जाता, लेकिन ये निगाह नबूवत थी कि वो ईमान पे फिर भी कायम रहे, क्योंकि एक अजीब सी बात थी ना कि अभी ईमान कबूल किया और अभी इतनी बड़ी उस्ताद आ गई, तो वो पीछे भी हो सकते थे, लेकिन ये निगाह नबूवत का कमाल था कि पीछे ना हुए। आखिर में बताइए, सरकार ने इकराम कैसे किया आपका? आपका जैसे उन्होंने हुजूर के खत का बड़ा एहतराम किया, खत का ये एहतराम किया। उन दिनों में ये होता था कि जिसको एजाज देना होता था तो हाथी दांत की एक डब्बी मंगवाई जाती है, उसमें उस चीज़ को महफूज रखा जाता, और वहाँ पर उन्होंने ऐसा ही किया कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खत मुबारक को उस डब्बी के अंदर रखा। सरकार ने कैसा इकराम किया? और फिर ये है, और फिर ये है कि ये कहा कि जब तक ये खत तुम्हारे पास महफूज रहेगा, याद रखना लोगो, ये तुम इंतहाई बुलंदियों पर फायद रहोगे। बिल्कुल ठीक। और आखिरी जो बात है हुजूर ने एजाज क्या दिया? अब ये था कि एक दिन सुबह फजर की नमाज पढ़ी, हुजूर ने फरमाया मेरे से आओ मैदान में। हुजूर क्या बात है? फरमाया कि आज मेरा अभी वो मेरा प्यारा जिसने मेरे खत का एहतराम किया वो दुनिया से रुखसत हो गए, आज हम उनकी नमाज जनाजा। अल्लाह अकबर, ये कितना। और अल्लाह ने भी एजाज ये दिया, सारे रास्ते से सारी रुकावटें हटा दी, और आपकी शेख निजाशी की चारपाई हुजूर अलैहिस्सलात व तस्सीम के सामने हुई, और आपने फिर नमाज जनाजा अता फरमाया। अल्लाह अकबर। डॉक्टर साहब, ये कितना बड़ा एजाज़ ज़ाहिर है, मतलब बादशाह निजाशी को मिला। अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। अच्छा, हिरक्किल जो है कैसर रोम, अब ज़रा आते हैं उस तरफ, क्योंकि ज़ाहिर रोमन एम्पायर जो है उसका अपना एक दबदबा था, उसकी अपनी एक ताकत थी, उसकी तरफ भी ज़ाहिर सरकार अलैहिस्सलाम ने खत रवाना किया। पर्शियन एम्पायर पे आगे जाके बात करेंगे, लेकिन पहले रोमन एम्पायर पे बात करते हैं। हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़ाहिर उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, लेकिन एक मकालमा भी हुआ, उस मकालमे के बारे में बताइए, और फिर जो ख़त का जवाब दिया क्या दिया उसने, कैसर रोम ने, ये भी ज़रा बताइए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जनाब साहब, बहुत शुक्रिया। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं, सीरत तैयबा का बहुत ही रोशन बाब है, और इसमें हमारे लिए बहुत कुछ हिदायत का सामान है। लेकिन एक बड़ा बुनियादी नुक्ता जुनैद साहब, जिस तरह मैं इशारा करना चाहूँगा, आप देखें कि मदीने पाक का कुल दौरानिया 10 साल है। ठीक, 10 साल आपने क्याम फरमाया। उस 10 साल के अंदर आपने मदीना तैयबा के अंदर भी स्टेट एस्टेब्लिश की, आपने इर्द गिर्द के दुश्मनों के साथ भी निपटा, और आपने आलमी सतह पर इस्लाम की दावत को भी कर दिया, उसको भी इनिशिएट कर दिया। यानी आपने बता दिया कोई ये रीज़न ना दे कि मुझे वक्त कम मिला। मैं ये अर्ज काम करने वाला काम कर जाता। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि 10 साल में आप 2-5 साल मनसूबे मुकम्मल नहीं कर सकते। बिल्कुल सही। आपके पास पूरी स्टेट होती है, एस्टेब्लिशमेंट होती है, वसाइल होते हैं। आज के दौर में साइंस टेक्नोलॉजी, उस जमाने में देखें, हमें समझना चाहिए कि सीरत का वो कौन सा पहलू है, वो कौन सी डायमेंशन है, आप सस्तम का वो कौन सी स्ट्रेटजी थी जिसके तहत आपने उतना बड़ा काम कर दिया, 10 रियासतें भी मिलकर नहीं कर सकते। एग्जैक्टली। यानी आप देखें, जैसे जैसे आपने जिक्र भी किया, सुलह देबिया हो गया, तो यकम मुहर्रम 7 हिजरी को 11 जुलाई बनती है। आपने साहबा को बुला के फरमाया कि मेरे साहबा, अल्लाह ने मुझे सारी इंसानियत के लिए रहमत और सारी इंसानियत के लिए जो है वो
हादी और पैगंबर बना के भेजा है, तो अब आपने बाहर निकलना है। दुरुस्त। अच्छा, वो जो खतूत लिखे उनमें से एक हरकल के नाम भी था। जब आपने ख़त लिखा तो अब आपने हज़रत दही अकलवी को रवाना फरमाया और साथ ये भी फरमाया कि तुम हाकिम बसरा को भी लेके वहाँ जाना, ओके, ताकि वो आपको मुतारफ करवाए और एक दरमियान में, ताकि सिफारतकारी में प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, बिल्कुल प्रॉब्लम ना हो। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हरकल जो था वो सिर्फ पॉलिटिशियन नहीं था बल्कि वो सोहफ समावी का माहिर भी था। ठीक है, वो बहुत बड़ा आलिम भी था और बहुत बड़ा स्कॉलर भी था और उसे इन सारी बातों का पता था कि ये जो नबूवत का सिलसिला है कैसे आगे बढ़ रहा है। इल्हामी कुतुब उसके सामने थी, बिल्कुल उसके सामने थी, बिल्कुल। और इल्हामी कुतुब के हवाले से और दीन के एहतराम के हवाले से आप इससे अंदाज़ा करें कि उसने ये मन्नत मानी हुई थी कि अगर मुझे ईरानियों के साथ जंग में फतह मिल गई तो मैं पैदल बैतुल मक़दस की ज़ियारत के लिए जाऊंगा और वहाँ जाके शुक्राने के लिए इबादत का फरीज़ अंजाम दूंगा, और इसी मकसद के लिए वो बैतुल मक़दस भी आया हुआ था। बिल्कुल ठीक। अच्छा, जब पहुँचे हज़रत दही अकलवी हाकिम बसरा को लेके फिर वहाँ तशरीफ ले गए और कमो बेश 10-15 दिन के बाद आपको शर्फ़ बारियाबी मिला वहाँ पे दरबार के अंदर, और आपने जाके अपना पैगाम रखा। ठीक है, उसने अब इसको तस्दीक करना चाहिए कि ये जो पैगाम आ गया है, मेरे पास भी कुछ शवाहिद हैं, मेरे पास भी कुछ मालूमात हैं, मैं ज़रा ये चेक कर लूँ क्या ये उसके साथ टैली करता है कि नहीं। उसने अपने दरबारियों को कहा, ज़रा देखें क्या हमारे इलाके में कोई इनके करीबी लोग आए हुए हैं। ठीक, कोई ऐसा बंदा मिल सकता है जो मुस्तनद हो, जिसकी बात मोतबर हो और इनकी कुर्बत में हो। तो पता चला कि मक्का से एक काफिला तजारती आया हुआ है जिसके सरदार अबू सुफियान है, उन्होंने उनको बुला लिया। ठीक, अब जब बुलाया और वो उस वक्त तक ईमान नहीं लाए थे, ईमान सार ज़ारे नहीं लाए थे, ये तो फतह मक्का में आके हुआ ना, ये तो 7 हिजरी की बात हो रही है। अच्छा, जिस वक्त वो आए अब मुकालमा शुरू किया उसने, उसने कई सवालात किए आपसे, हज़रत अबू सुफियान से। अच्छा, अब देखें ये सारे वो सवालात थे जिनके जवाबात पहले से कैसर के पास मौजूद थे, हरकल रूम के पास मौजूद थे कुतुब समावी की रोशनी में। यानी उसने आगाज़ यहाँ से किया कि ये जो आपके पैगंबर हैं जिन्होंने नबूवत का दावा किया है, इनके बारे में मुझे ये बताएं कि इनका ख़ानदान कैसा है, क्या कन्वर्सेशन है ये। ठीक है, तो उन्होंने कहा जी अच्छा, अब इसमें एक चीज़ की तरफ मत हम एक नुक्ते को फरामोश करें कि मक्का के अंदर एक खसूसियत थी, वो बड़े ट्रांसपेरेंट लोग थे। हाँ, कुफर के साथ हैं तो कुफर के साथ हैं, हाँ, इस्लाम के साथ है तो इस्लाम, हाँ, के साथ है, कोई झूठ नहीं है, बिल्कुल सही। यानी हजरत अगर आप उस वक्त भी हजरत अबू सुफियान के पूरे मुकालमे को देखें तो एक हकीकत की तस्वीर आपके सामने आती है, झूठ नहीं है वहाँ पे। उन्होंने जब पूछा तो आपने फरमाया जी वो बड़े आला खानदान से हैं, उनका जो खानदान है वो हमारे यहाँ सबसे ज्यादा कदर वक़्त वाला है। सुभान। अच्छा, फिर उन्होंने पूछा मुझे ये बताएं क्या इससे पहले कभी उन्होंने आप उनके खानदान से किसी ने नबूवत का दावा किया है, उन्होंने कहा नहीं। अच्छा, उसके बाद फिर अगले सवाल शुरू हुए, फिर पूछा क्या उनके पैरोकार कैसे हैं, कमज़ोर लोग हैं लेकिन बढ़ रहे हैं। ठीक है, क्या कोई कबूल इस्लाम करने के बाद हटा है, नहीं हटा। यानी ये सारे सवाल जो थे ये वो सवाल थे जिनकी वजह से ये एस्टेब्लिश हो गया कि ये पैगंबर सच्चे हैं। Exactly. अच्छा, जैसे वो निकले ना, अब ये अबू सुफियान ने कमेंट किया, अबू सुफियान ने कहा हमारे भतीजे का मामला तो बहुत आगे बढ़ गया, बादशाह लड़ रहे हैं। अब आप देखिए यहाँ भी उन्होंने बात नहीं छुपाई, अपनी ऑब्जर्वेशन नहीं छुपाई। अब यहाँ दो बातें काबिल गौर जिसका जिक्र करना जरूरी है, पहला ये कि हरकल का रद्दअमल क्या था। उसने, मैं खत नहीं पढ़ता चूंकि वक्त कम है, जो आप सलम का खत पेश हो उसमें उसने एतराज, उसके दरबारियों ने एतराज़ किया लेकिन उसने उस एतराज को मुस्तरद कर दिया, झुकाव आ गया था उसका झुकाव। दरबारियों ने कहा जी इसमें तो पहले आपका नाम ही नहीं है, उसने कहा नहीं आपका ये सब्जेक्ट नहीं, आपको नहीं पता ये कैसा खत है और इसका क्या तरीका होना चाहिए, ऐसा खत देखा ही नहीं है, ऐसा प्रोटोकॉल जो है आप नहीं समझते। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब उसने क्या किया, दरबारियों को कहा भाई ये बात तो सच्ची है, अब आप इसके बारे में क्या कहते हैं, आप इस्लाम कबूल ना कर लें। उन्होंने कहा, उन्होंने जब एहतजाज शुरू कर दिया तो उसने फिर उस चैप्टर को वहीं क्लोज कर दिया, लेकिन जो जवाब दिया उसने, मैं तुमको आजमा रहा था, मैं तुम्हें आजमा रहा था, जो जवाब दिया, अब देखिए जवाब उसने कहां से शुरू किया, अहमद रसूलुल्लाह की तरफ, हिरकल के तरकी तरफ से। अल्लाह, यहां दो बातें काबिले गौर हैं। पहला, उसने बावजूद शहनशाह होने के, रूमा या उज़्मा के बादशाह होने के, अपने स्लूप पे खत नहीं लिखा। ओके। दूसरा, जिक्र रसूलुल्लाह से किया और उस नाम से किया जो बाइबल में आया है। एग्जैक्टली। और रसूल तस्लीम किया, अहमद कहा, मोहम्मद नहीं कहा। हालांकि जो आप सल्लम का हक था वो मोहम्मद से शुरू होता है, ईसा अलैहिस्सलाम की जो बिशारत थी कि अहमद आने वाले हैं, बिल्कुल आगे से लिखा, बिल्कुल ठीक, आप सच्चे रसूल हैं, आप वही हैं जिनका जिक्र बाइबल में है, इंजील में है। मैंने अपनी कौम को दावत दी, उन्होंने नहीं माना, काश वो मुसलमान हो जाते, मेरी ये ख्वाहिश है काश मैं आपके करीब होता और आपके कदमैन मुबारक को मैं चूमता और उनको धो के।
یہ خدمت انجام دیتا. لیکن سرکار نے یہ فرمایا کہ اقتدار کی وجہ سے جو ہے اس کی وجہ سے ظاہر ہے وہ اپنے اس ڈیوٹی کو پوری نہیں کر سکا جو آپ نے خط میں اس کے ذمہ لگائی تھی. ہاں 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 بادشاہوں کے کچھ اور ذمہ داریاں ہیں نا, وہ بھی پوری کرنی ضروری ہے. بالکل ناظرین ہمارے ساتھ ہیں, بڑی انٹرسٹنگ گفتگو. اور ابھی تو ظاہر ہے ہرقل کی بات ہوئی ہے, چونکہ اب آپ نے رومن امپائر کا تو دیکھ لیا, اب آپ کو ذرا پرشین امپائر کی طرف لے کے چلیں گے جو اس وقت دو سپریم پاورز, یا یوں کہ یہ سپر پاورز, ظاہر ہے سپریمیسی تو صرف اللہ کی ہے, یہ تو بنیادی طور پر صرف سمجھانے کے لیے بات ہے. تو یہ جو دو سپر پاورز سو کالڈ دنیا کی تھیں ان میں اب پرشین امپائر کی طرف چلیں گے, اور خسرو پرویز کی جو غرور و تکبر یعنی جو وقت کی اس کی فرعونیت تھی وہ کیسے پرزے پرزے ہوئی ہے صاحب, یہ تو کمال واقعہ ہے. ہمارے ساتھ رہیے درود پاک سرکار کی بارگاہ میں. سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آلہ و صحبہ و اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى بار پھر ناظرین میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک خطوط کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ کس طرح سے سرکار علیہ السلام نے بادشاہوں کو, امراء کو, شہنشاہوں کو خطوط لکھے, مقصد صرف یہ تھا کہ وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جائیں. اچھا اب جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ صاحب کہ خسرو پرویز کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں, یعنی اب آپ ذرا سوچئے کہ پرشین امپائر اپنی جگہ ظاہر ہے ایک سپر پاور تھی. اور میں یہاں ایک بات کہنا چاہتا ہوں ایک طفل مکتب کی حیثیت سے, ممکن ہے میرے علماء کرام یقیناً اس بات کو انڈوس کریں گے کہ یہ جو خط کو پرزے سرکار علیہ السلام کے مبارک خط کو جو اس نے پرزے کیا تھا اور سرکار علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اس کی حکومت بھی پرزے ہو جائے گی, یہ بالکل اگزیکٹلی اسی طرح سے ہی ہے ناظرین. لیکن میرا وجدان میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ یہ اس سے پہلے کی بات ہے, چونکہ اللہ کے علم میں سب کچھ ہے, اللہ علام الغیوب ہے, وہ سب کچھ جانتا ہے, اسے سب معلوم ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ میرے محبوب کے خط کی گستاخی کرے گا معاذ اللہ. تو یہ اس وقت ڈیوائن فیصلہ نہیں ہوا, یعنی یہ فیصلہ اس وقت نہیں ہوتا, یہ اس سے پہلے ہو چکا تھا کہ سرکار علیہ السلام کی آمد کے ساتھ ہی اس گستاخ کو یہ بتلا گیا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تیرے جو یہ جو 14 کنگرے ہم نے گرائے ہیں یہ بنیادی طور پہ تجھے انٹیوشن ہے, اور یہ جو زلزلہ آیا یہ جو کسرا کے محل کے اندر یہ انٹیوشن ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تیری حکومت بھی نہ رہے گی, تو بھی نہ رہے گا, تیرا نام بھی نہ رہے گا, کیونکہ تو اس محبوب کی شان میں گستاخی کرے گا جس کی گستاخی کو ہم کسی بھی طور سے برداشت نہیں کر سکتے. ذرا یہ بتائیے پروفیسر صاحب, یہ میں ایک ربط بنا رہا تھا آپ کے لیے تاکہ آپ اس پہ گفتگو کریں کہ خسرو پرویز ظاہر اس کو جب خط لکھا سرکار علیہ السلام نے, اس نے جس انداز سے گستاخی کی, اور پھر جو خسرو کی جو موت ہوئی ہے, پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جس طرح سے اس کی سلطنت جو ہے وہ تباہ برباد ہوئی, ذرا بتائیے وہ کیا ہوا. حضور نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے یہ نوادرات خطوط کی صورت میں تبرکن تو ہم نے رکھے ہوئے ہیں, لیکن آج جب ہم گفتگو کر رہے ہیں تو حقیقت یہ ہے کہ ان خطوط کا مطالعہ عام آدمی سے بڑھ کر مسلم فرما رواؤں کے لیے بہت ضروری ہے. خط مبارک میں اسلم تسلم کا لفظ اس بات کا متقاضی ہے کہ یہ بات ذہن نشین رہے کہ اسلام ہوگا تو سلامتی ہوگی. ہاں تبھی سلامتی ہے تم پر, تبھی سلامتی ہے. ٹھیک ہے, پرویز کا نام سنتے ہی انسان کے اندر ایک نفرت کا جو تمار پیدا ہوتا ہے اس نام کے اندر ہی یہ چیز موجود ہے. اسی لیے مسلمانوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ اس نام سے گریز کریں. اب یہ چونکہ رعونت سے
बड़ी सल्तनत थी। रसूल अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़त में इला किसरा अजीमा फारिस ये लफ्ज़ फरमाया कि फारिस के अजीम रहनुमा को, अजीम फरमा रवा को ये ख़त में भेज रहा हूँ अल्लाह के रसूल की तरफ से। सलामुन अला मन तबाल हुदा, सलामती है उस पर जो हिदायत की पैरवी करे। ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्योंकि उसमें फरमाया कि मैं अल्लाह के कहने पर तुम्हें बुला रहा हूँ और मुझे अल्लाह ने तमाम लोगों का रसूल बनाकर भेजा है, लिहाजा तुम भी इस्लाम कबूल कर लो वरना मजूस का तमाम तर जो ईमान नहीं लाएंगे उनका वबाल भी तुम पर होगा। ठीक है। अब ये जुमला भी इंसान को सोचना चाहिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात कि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मशऊलुन अन रईयते ही, कोई हाकिम किसी वक्त के एक लम्हे के ये भी अपने आप को इससे गाफिल न समझे कि जिन पर हुक्मरान बनाया गया है उनके बारे में सारी बात पुर्स उससे भी होनी दुरुस्त है। 100%। अब नबी अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत ये अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा बहरैन लेकर गए, बहरैन यमन उस वक्त किसरा के ज़ेरे नगीं थे, वहाँ के हाकिम मुंजर से मुलाकात हुई और उसने ये खत जो है वो खुसरो परवेज तक पहुंचाया। अब जब उसको ये पता चला कि ये ख़त जज़ीरा अरब से आया है और उन लोगों की तरफ से, वो अपने हुकूमत की रौनत के ज़ोम में उनको जुरत कि उन्होंने अपना नाम मेरे नाम से पहले लिखा, इस फिरौनियत ने इस रौनत ने उसको इस बात पर आमादा किया कि उसने नबी अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त के पुर्जे किए। ठीक। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उस मौका पर फरमाया कि मज़ा का किताबी, उसने मेरे ख़त को फाड़ा, मज़ा कल्लाहु मुल्कहु, अल्लाह ने उसके मुल्क को टुकड़े कर दिया। ठीक। और जब उसके भेजे हुए आदमी जो उसने बाजान को कहा कि दो पहलवान भेजो, हिम्मत वाले भेजो, जाकर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे पास लाएं और मैं उनसे पूछूं कि उन्हें जुरत कैसे हुई, तो जब वो पहुँचे तो उस मौका पर रसूल अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बातों को सुनने के बाद फरमाया कि तुम कल तक इंतज़ार करो। अब अगले दिन जब आए तो फरमाया कि जिनके लिए तुम मुझे ले जाना चाहते हो वो तो मर चुका है। ठीक। उसकी मौत की खबर दे दी और उसको उसके बेटे शेरवे ने उसको मारा और उसके बाद फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु के अहद तक उसकी सल्तनत पारा पारा होकर रहे। अब एक और बात देखना, बुजुर्गों की सोबत में बैठते हैं तो कुछ ना कुछ तो मिलता है ना, तो और बहुत कुछ मिलता है। अब अभी ये गुफ्तगू फरमा रहे थे, इन्होंने बात तो कर दी, मेरे जहन में एक और बात पैदा हो गई कि कुर्बान जाऊँ मेरे सरकार पर कि ये वैसे तो बाज़ाहिर 7 हिजरी का वाक़ है और सरकार ने फरमाया तेरी हुकूमत टुकड़े टुकड़े होगी और जाके उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर पर, ऐसा ही है ना जी? लेकिन ज़रा जाइए ना, वो जो हिजरत का वाक़ है सुराका बिन मालिक का, क्या सरकार ने तो उस वक्त फरमा दिया था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि किसरा के कंगन तेरे हाथ में होंगे। ज़रा सोचिए, यानी उस वक्त इशारा दे दी थी कि सिलसिला यहाँ तक इख्तिताम पज़ीर होगा। अब ज़रा ये बताइए डॉक्टर साहब कि इसमें एक और जो अज़ीज़ मिस्र का वाक़ा था और उसको भी ज़ाहिर सरकार अलैहिस्सलाम ने ख़त लिखा और मुकोक़िस उसका नाम था, तो ज़रा उसके बारे में बताइए कि सरकार अलैहिस्सलाम का उसने ज़ाहिर इज़्ज़त तौक़ीर करना चाही लेकिन वही बात, ईमान नहीं लाया, तहाइफ़ भी भेजा और हज़रत मारिया क़िब्तिया सलामुल्लाह अलैहा हरम पाक में आना, बताइए ज़रा। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वत्तस्सीम ने यहाँ पैगाम भेजने के लिए हज़रत हातिब बिन अबी बलता रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब किया और ख़त देकर जो भेजा उसके इब्तदाइया में था फ़ाइन्नी अदउका बिदायतिल इस्लाम, मैं आपको इस्लाम की दावत देता हूँ, असलिम तस्लम दूसरी बात थी, इस्लाम ले आओ सलामती पा जाओगे, सारे के सारा इसके अंदर सलामती ही सलामती है। दुरुस्त। और फिर ये है कि फिर बनाना कि युतीक अल्लाह अजर मर्रतैन, तुम्हारा अजर भी ये दोहरा हो जाएगा। और फिर ये साथ जो बड़ी बात है, ऐसा जो बड़ी बात है वो ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने दावत दी, आ जाओ मेरी तरफ आ जाओ, याहल किताब तालो इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, उन मुश्तरकात की तरफ आ जाओ जो आपके और हमारे दरमियान में मुश्तरका मामला है। अल्लाह अल्लाह की तौहीद ये मुश्तरका मामला है, इसकी तरफ तुम आ जाओ, अल्लाह की इबादत उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, इसकी तरफ आ जाओ। और फिर ये है कि ये जितने भी है ये रूगर्दानी करने की सूरत में देखना कि मैं फिर भी ऐलान करता हूँ कि मैं मुसलमान हूँ। अब ये पूरी दुनिया सिर्फ एक खत, जैसे आप फरमा रहे थे, एक खत के अंदर पूरी दुनिया के लिए पैगाम है। देखो इस्लाम इस बात का खुगर है, वो जो है इत्तेहाद बैनुल मज़ाहिब, ये कोई किसी इम्पोर्टेड चीज़ नहीं, ये वही चीज़ है जो हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्सीम ने हमें अता फरमाई है। बेशक।
और ये इन चीज़ों पर आ जाए। और फिर ये है, मुकाकस को जब ये ख़त मिला, एहतराम भी किया, हाथी दांत में उसे डब्बी के अंदर भी रखा, सब कुछ किया। अब उसने पैगाम जब वापसी पर भेजा, उसमें एहतराम भी था, सारा कुछ था, मगर सोचने का मौका लिया था, दो तीन दिन लिए थे। चीज़ें दो बांदियाँ भी भेजी, जिसमें आपने अभी जिक्र किया है, हज़रत मारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और फिर सीरीन या शीरीन कुछ तरह से कहा जाता है, तो वो भी भेजी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्सीम कायनात क्या कहा आपने, एक वो आपने बतौर खास शायर हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक कनीज जो है उनको दे दी, एक अपने पास, और हज़रत इब्राहिम का तवल्लुद भी उन्हीं से हुआ, हज़रत मारिया किब्तिया सलामुल्लाह, हज़रत मारिया किब्तिया रज़ी अल्लाह तआला। अच्छा, फिर इस तरह से आपने पोशाक भी भेजी, उसने पोशाक भी भेजी, और खच्चर भी भेजा जिसे दुलदुल कहा जाता, दुलदुल कहा जाता, दुलदुल कहा जाता है। और फिर ये है, और दुलदुल बड़ा अजीज था सरकार अलैहि सलाम, और सरकार के काम बड़े किया करता था बड़ा। और बिलादरी का ये तो ये कहना है कि जहाँ पर आपको एक याफूर नामी सवारी के लिए गदा भी भेजा, दराज गोश भी भेजा, और यहाँ पर खिलते, अच्छा याफूर भी इसी ने भेजा था, याफूर, हाँ जी, अच्छा याफूर तो कैसा आशिक था, वो पैगाम सरकार ने पर्दा फरमाया तो खुद सरकार के साथ ही चला गया। और देखिये जो हुजूर अलैहिस्सलातु तस्सीम के साथ वाबस्ता हो गया है, अगर बेजान भी था, पत्थर बेजान हो गया, इन्नी लआरिफ वाजन भी मक्का तक आना युसल्लिम अलैय क़बल अन उबासा, पत्थर बोलने लग गए, और ये भी पैगाम रसानी का काम किया। सुभानअल्लाह, आखिर में डॉक्टर साहब, चूंकि जाहिर है खुतूत सरकार अलैहिस्सलाम ने कई उमरा को कई बादशाहों को भेजा, लेकिन दो आखिर में मैं चाहता हूँ लोगों का जिक्र हो जाए, एक हारिस बिन अबी शिम्र गसानी जो कि शाह दमिश्क था उसका भी जिक्र हो जाए, और साथ साथ हुज़ा का भी जिक्र हो जाए जो कि शाह यमामा था। तो इन दोनों खतूत और फिर जाहिर है इनके जवाबात और अंजाम का जो क्या मामला था, चूँकि डिटेल है लेकिन मैं चाहता हूँ मुख्तसर ज़रा बयान। जैसे ऐसा गुजारिश यह है कि हम जब देखते हैं आप सिस्टम के सारे खतूत को, तो उनमें ये चीज़ भी नज़र आती है कि आप जिस बादशाह को ख़त रख रहे हैं, आप उसकी बादशाह की मंशा, उसके मिजाज, उसके अंदाज हुक्मरानी और उसकी सल्तनत के तरीक़ार सबसे आगाह हैं। अब शाह गस्सान के ख़त को देखें, जब आपने ख़त लिखा तो उसमें आपने क्या लिखा, आपने फरमाया कि मैं तुम्हें इस्लाम की तरफ दावत देता हूँ, तौहीद की तरफ दावत देता हूँ, अल्लाह के साथ शरीक ना करो, अगर तुम ये दावत कबूल कर लो तुम फिर सलामत भी तुम रहोगे, अगर कबूल कर लो और तुम्हारा मुल्क तुम्हारे पास रहेगा। देखें ये एक बहुत बड़ा इंसेंटिव था उन लोगों के लिए, मैं कुर्सी पावर की जरूरत नहीं उनका ये। अब इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, पहली बात यह कि आपके सारे खतूत आला कलमतुल हक के लिए हैं, सुभान। दूसरी बात क्या है, आप उन लोगों के उन खतरात को खत में ही खत्म कर रहे हैं जो उनके दिल में इस्लाम कबूल करने के नतीजे में पैदा हो सकते हैं, यानी तुम इनसिक्योर फील ना करो, इनसिक्योर फील वाले से बिल्कुल ठीक है। अब आप देखें शाह गस्सान की बेबसीरती की इंतहा ये थी, वो मातहत था शाह रूम के, हरकल के, हरकल तो आपके सामने तस्लीम कर रहा है और ये उसके ऊपर रिएक्ट कर रहा है, इसका मतलब उसे पता ही नहीं था कि उसके कैपिटल में क्या हो रहा है। ओके, उसके बड़े जो हैं, उसका जो सुपर ऑर्डिनेट है वो क्या रिएक्ट कर रहा है, उसको उसका पता ही नहीं था, यानी बेखबर मुकाबले पे आऊंगा, ठीक है, इंतहाई बेखबर हुक्मरान था। अच्छा, उसने देखते ही उसने कहा यह कैसा खत है, ये मुझसे मेरी ममलकत के बारे में बातें हो रही है। उसने फौरन जी शाह रूम को लिख दिया, मुझे इनके खिलाफ माजरा जंग करने की इजाजत दी जाए। शाह रूम ने कहा नहीं तुम ये काम नहीं कर सकते, इसमें ना पढ़ना, क्योंकि शाह रूम तो पहले रिएक्ट कर चुका था, उसे आगाह था। अब जब वापस आए कासिद, उसने ताइफ वाले भी दी जो उस तौर का एक्सफारदकारी का तरीका था, लेकिन आपने इरशाद फरमाया कि उसने अपने लिए रहमत का और आगे बढ़ने का दरवाज़ा बंद कर दिया और उसका अंजाम फिर दुरुस्त ना हुआ। अच्छा, दूसरी तरफ जब आप आते हैं जो दूसरा आपने जिक्र किया, हारिस, हारिस बिन अबी शिम्र गसानी, नहीं उस दूसरा हुज़ा, हुज़ा, हाँ ठीक, हुज़ा का जिक्र किया। अच्छा, उसको भी जो आपने खत लिखा उसमें भी यही बात लिखी, आपने फरमाया कि मैं तुम्हें बताता हूँ कि मेरी दावत ज़मीन के हर उस हिस्से तक पहुँचेगी जहाँ तक कोई चौपाया पहुँच सकता है, जहाँ तक कोई घोड़ा पहुँच सकता है, जहाँ तक कोई सवारी पहुँच सकती है। मतलब क्या था कि जहाँ कोई बनी नो इंसान है वहाँ तक मेरी दावत पहुँचनी है, तुम्हारी कामयाबी इसमें है, तुम इस दावत को कबूल कर लो, तुम्हारी ममलकत को नहीं छेड़ा जाएगा, तुम जहाँ भी हुक्मरान हो तुम्हें वहीं का हुक्मरान रखा जाएगा। अच्छा, अब उसने जब ख़त पढ़ा, उसने जो जवाब दिया उससे भी गलती हुई। गलती क्या हुई, वो मनसब नबूवत को न समझा, वो अख्तियारात नबूवत को न समझा और उसमें दस्त दराजी की कोशिश की। जवाब उसने ये दिया कि आप मुझे जिस दावत की तरफ बुलाते हैं ये बड़ी अच्छी दावत है, मैं इसे कबूल करने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते कि आप अपने कुछ अख्तियारात मुझे भी तफवीज़ कर दें। ओके, वो मेरा ख्याल शायर व खतीब था और उसको कुछ मतलब अपना करोफर था इस हवाले से, है ना, शायर व खतीब था, शायर व खतीब भी था और ज़ाहिर है उसके साथ जो उसका एक अपना एक सियासी मिजाज था या जो एक सेट वो चाहता था अपने स्टैचर पे जो स्टैचर, तो अब उसके उस अच्छा और वो ना समझ सका कि इस खत की अजमत क्या है। जब कासिद पहुंचा तो आपसे फरमाया वो मुझसे क्या मांगता है जो उसके पास है ये भी जाने वाला है, बल्कि हमने तो उस खत में कोई हुकूमत की बात ही नहीं की सरकार ने, देखे दोनों में नहीं की
जितने खुतूब पे देखें नहीं, आप उनको वहीं पे रिटेन कर रहे थे। बिल्कुल सही। अच्छा अब आप देखें जो नैर साहब मुस्लिम जो आगे चली उसकी जो लीनेज आगे चली ये परसेप्शन कितनी मौजूद रही हमेशा। हमारे बाद के लोगों ने जब नए इलाके फतह किए तो जो पहले से मौजूद लोग थे वहाँ उन्हें बाहर रखा। सब कॉन्टिनेंट में भी तो यही हुआ। बिल्कुल सही। मोहम्मद बिन कासिम ने क्या किया, राजा दायर के बेटे को बहाल कर दिया। बिल्कुल सही। अच्छा उससे ये क्या था, ये दरअसल आप सल्लम की उसी तरबियत का नतीजा था। एग्जैक्टली। ये वो जो खतूत में आपने रहनमाई फराम की थी जैसे प्रोफेसर साहब ने भी इरशाद फरमाया, इन खतूत को हमें डिप्लोमेटिकली अंडरस्टैंड करना है। आखिरी बात, वक्त बड़ा कम है जुनैद साहब, जिसमें हम खत्म करना चाहूंगा। आप इसका क्रक्स बताइए, इन खतूत का क्रक्स बताइए। देखें जुनैद साहब, क्रक्स खतूत का यह है कि आप सल्लम ने मोहर नबूवत बनाई थी दावत इस्लाम को कायनात में फैलाने के लिए एक सनद के तौर पर, और हमने मोहर नबूवत को सिर्फ आवीज़ा किया हुआ है। क्या दिल सोज बात की आपने। बस यही इस्तेमार चाहता था कि आप दीन को रस्म बना के रखते, उसे चूमते रहें बस। अल्लाह। और हम वो कर रहे हैं। अल्लाह। आज मोहर नबूवत दो जगह पे है, या हमारी अंगूठियों में है या हमारे घरों में लगे हुए फ्रेमों पे है। अल्लाह अल्लाह। जहां मोहर नबूवत को होना चाहिए था वो कौन सी जगह थी जिसके लिए ज़ात रिसालत माब ने मोहर नबूवत को बनाया था। हमें उस जगह को पहचानना है, और ऐसा ना हो कि जैसे अल्लामा ने कहा था कि क़यामत का दिन हो और रसूलुल्लाह फरमाएं ये दावत मैं तुम्हें दे के आया था तो मैंने इंसानियत तक इसको क्यों नहीं पहुंचाया। और यही आपका आखिरी कलमा है खुतबा हजरतुल विदा का भी, फल जो बल्लिगु शाहिदुल गायब, जिस जो आज ये खतूत भी हमें मुतवज्जे करती हैं, मोहर नबूवत भी मुतवज्जे करती है, और इन खतूत का जो आखिरी पैगाम है वो भी हमें इसी नुक्ते पे लेके आता है। बहुत सही, बहुत शुक्रिया आप तीनों अहबाब, आप तशरीफ लाए, खूबसूरत गुफ्तगू तीनों अहबाब की। लेकिन इस पूरी गुफ्तगू का अगर नाज़रीन मैं टॉप ऑफ द लाइन बात करूँ तो वो मोहर नबूवत की जो बात है उसने हिला के रख दिया उस बात ने कि वाकई कि ये मोहर नबूवत या तो हमारी अंगूठियों में सजी हुई है, हमारे गलों के अंदर लटकी हुई है, या हमारी दीवारों के ऊपर सजी हुई है। हम इकराम के लिए इसको देखते हैं, महसूस होते हैं, ईमान की हलावत को महसूस करते हैं, लेकिन ये मोहर नबूवत बुनियादी तौर पर दीन के निफास के लिए सरकार अलैहिस्सलाम ने बनवाई थी। और आज बदकिस्मती है साहब कि हम हाई मॉरल ग्राउंड्स की तो बात करते हैं लेकिन हम इंतहाई लोस्ट मॉरल ग्राउंड्स पे खड़े हुए हैं, बल्कि समझ लीजिए कि असफला साफिलीन की काली घाटियों में अपने आप को गर्क कर चुके हैं। अल्लाह ताला में अक्ल सलीम अता फरमाए, किताब शिफा की जानिब चलते हैं, हर मुश्किल काम में आसानी। अगर कोई शख्स किसी बड़ी से बड़ी मुश्किल में मुब्तला हो तो अल्लाह तबारक व तआला के इस मुबारक या बदी हो 100 मरतबा 141 दिन तक पढ़े, इंशाल्लाह आसानी के असबाब पैदा हो जाएंगे। हज़रत अली करमला वजुल करीम का कमाल कौल मुबारक है कि ए बंदगाने खुदा अपने तमाम कामों में अल्लाह पर भरोसा रखो, क्योंकि जो शख्स सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखता है वह हर किस्म की आफतों और मुसीबतों से बच जाता है। रोज़नामा 92 न्यूज़ में आज मजमून ज़रूर पढ़िएगा हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतूत मुबारक के हवाले से। ट्विटर पर हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। हमारे साथ मुल्क मुतासना खान जनाब हाफिज मोहम्मद अरशद नक्शबंदी साहब मौजूद हैं, आपको खुश आमदीद, अस्सलामु अलैकुम। इंशाल्लाह नाज़ शरीफ इनसे सुनेंगे, मुझे इजाज़त दीजिए लेकिन जरा रूह से तजदीद अहद वफा करते हैं। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन। अल्लाह ताला आपका, हमारा, हम सब का, पाकिस्तान का और उम्मत मुस्लिमा का हामी व नासिर, आमीन। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब मेहमान लामकान के कुर्बान जाइए, मेहमान लामकान के कुर्बान जाइए, मेहमान ने लामकान के कुर्बान जाइए, सरकार दो जहान के कुर्बान जाइए, सरकार दो जहान के कुर्बान जाइए। देखा बचश्मे सर गए खुदा को जो आपने, खुदा को जो आपने, अल्लाह रे ऐसी शान के कुर्बान जा।
امتی کہتے رہے حضور یا رب حبلی امتی کہتے رہے حضور آقا مہربان کے قربان جائیے آمد ہوئی تو دیکھ کے کہتی تھی آمینہ حسن شہ زمان کے قربان جائیے زہرا علیو زینب حسنین جس میں ہیں زہرا علیو زینب حسنین جس میں ہیں آقا کے خاندان کے قربان جائیے قربان جائیے ون نجم میں ہوئی ہے بیان شوق و وصل کی قربت کی داستان کے قربان جائیے فرما دیا حضور نے حیدر در ہے میری جان فرما دیا حضور نے حیدر در ہے میری جان حسنی پھر ان کی جان کے قربان جائیے حسنی پھر ان کی جان کے قربان جائیے مہمان لا مکان کے قربان جائیے سرکار دو جہان کے قربان جائیے سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين